आज हमारा टॉपिक विज्ञान से है। हम छींकते क्यों हैं, स्नीजिंग क्यों होती है। इसको शुभ अशुभ से जोड़ना तो एक अलग मैटर है, उसमें मुझे नहीं जाना है, लेकिन विज्ञान के अनुसार स्नीजिंग यानी छींकना एक शारीरिक प्रतिक्रिया है। प्रतिक्रिया का मतलब हुआ कि पहले क्रिया होती है, उसके बाद प्रतिक्रिया होती है। तो जब किसी कारणवश हमारे शरीर में नासिका के द्वारा ऐसे चीजें शरीर में प्रवेश कर जाती हैं या प्रवेश करने लगता है नाक में या नाक के निचले हिस्से में या नाक नशिकाएं की झिल्लियों को टच करता है, कुछ ऐसी अवांछित चीजें, अनवांटेड चीजें, बेकार चीजें जिसको कह सकते हैं, जैसे धूल कण जा करके यदि हमारी नाक के परत को टच करता है, खास करके नाक में जो संवेदनशील झिल्ली है ट्राइजेमिनल नर्व्स, जब ट्राइजेमिनल नर्व्स को कुछ अवांछित चीजें, बेकार चीजें, धूल कण, तम्बाकू के टुकड़े, कभी कभी देखिएगा कोई तम्बाकू कैसे करके पीट रहा है तो उससे जो कण निकलते हैं यदि नाक के आसपास गया तो आदमी छींकने लगता है। इसी तरह से सर्दी बुखार में यदि कुछ जीवाणु कीटाणु हमारे नाक के आसपास पनपने लगते हैं तो हमारा शरीर, हमारे ब्रेन को पता चलता है और ब्रेन कहता है भाई ये जो अनवांटेड चीज शरीर में आने लगा है नाक के थ्रू, इसको बाहर करो। शरीर तो अद्भुत चीज है, ईश्वर ने अद्भुत चीज बनाया है जो सब कुछ ठीक करने में सक्षम है। तो जैसे ही कुछ अवांटेड मटेरियल्स, अवांछित चीजें, बेकार चीजें नाक से होकर के अंदर जाने लगा तो नाक के जो स्किन है अंदर का, खास करके ट्राइजेमिनल नर्व्स जो है उसमें सेंसेशन पैदा होता है और उसमें संवेदनाएं पैदा होती है और वह शरीर और ब्रेन कहता है शरीर को कि इसको बाहर करो। तब हम क्या करते हैं कि मस्तिष्क के निर्देश पर लंबी और गहरी सांस लेते हैं, फेफड़ा फैलता है और एक ही बार तेज हवा के साथ हम बाहर को फेंक देते हैं हवा को। और जब बाहर हवा फेंकेंगे तो नशिकाएं में जितने अवांटेड चीजें हैं, बेकार चीजें हैं जो शरीर में नहीं रहना चाहिए, धूल कण है, तम्बाकू की कणें हैं, जीवाणु है, कीटाणु है, वह तेज हवा के साथ बाहर निकलता है। और इसीलिए बाहर निकलने के बाद कहा जाता है कि छींक जब किसी को आए तो उसको सामने में खड़े मत रहिए, या सजेस्ट किया जाता है कि नाक को ढक ले या रुमाल रख ले, जिससे कि शरीर जिस चीज को बाहर फेंकना चाहता है बाहर फेंक दिया तो वह हवा में मिलेगा, तो उससे बाकी लोग सुरक्षित रहे। स्नीजिंग का, छींकने का मुख्य कारण यही है कि जब नाक से होकर के कोई अवांछित चीजें, बेकार चीजें हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं तो मस्तिष्क के कहने पर फेफड़ा लंबी गहरी सांस लेता है और उसको तेज हवाओं के साथ बाहर फेंकता है। इसी को स्नीजिंग कहते हैं। विज्ञान का यही दृष्टिकोण है। थैंक यू।